दोस्तों, क्या फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर से इंजन मिसफायर या ब्लैक स्मोक कम हो सकता है या इंजन का माइलेज बढ़ सकता है? क्या इंजन फाइन ट्यून हो सकता है? इन सारे सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो के साथ पूरा बने रहिए। मिलते हैं इंटर के बाद। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है मलंग और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑटोमोबाइल बेसिक्स। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं पेट्रोल गाड़ी में। पेट्रोल गाड़ी में हम अगर फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर यूज़ करते हैं तो क्या इसके फ़ायदे हो सकते हैं और क्या इसका यूज़ करने से इंजन मिसफायर या लो पिकअप जैसा प्रॉब्लम है या ब्लैक स्मोक? पेट्रोल गाड़ी में ब्लैक स्मोक तो होता नहीं है, कम चांसेस है पेट्रोल गाड़ी में ब्लैक स्मोक आने के। डीजल गाड़ी में ब्लैक स्मोक का ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो पेट्रोल गाड़ी में इंजन मिसफायर और लो पिकअप या लो माइलेज वाला जो प्रॉब्लम है, ये फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर यूज करने से ये सॉल्व होते हैं या नहीं होते, इस पे बात करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बता दूं दोस्तों, अगर आप फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर पेट्रोल गाड़ी में यूज कर रहे हैं तो इसका ज्यादा आपको बेनिफिट होने वाला नहीं है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो सकता है। जब भी आप गाड़ी का फ्यूल टैंक फुल करते हैं, उसके साथ में फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर डालते हैं और रेगुलर बेसिस पे डालते हैं, तो इससे हो सकता है कि आपका जो फ्यूल, आपके जो गाड़ी का जो फ्यूल सिस्टम है वो अच्छा मेंटेन रहे या क्लीन रहे, या उसमें जो रस्ट पार्टिकल जमा होते हैं फ्यूल सिस्टम में वो ना हो। क्योंकि फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर जो होता है या फ्यूल एडिटिव जो होता है, उसके अंदर लुब्रिकेंट और एंटी रस्ट एलिमेंट होते हैं, जिससे आपका जो फ्यूल सिस्टम है वो क्लीन हो सकता है, प्रॉपर रह सकता है। लेकिन इससे ये नहीं हो सकता कि गाड़ी का जो अगर मिसफायर है तो वो सॉल्व हो जाए, या इंजन में जो माइलेज का कमी था वो सॉल्व हो जाए, या पिकअप का कमी था वो सॉल्व हो जाए। क्योंकि पेट्रोल गाड़ी में ज्यादातर इंजेक्टर से रिलेटेड प्रॉब्लम आते नहीं है। बहुत कम केसेस हैं जहाँ पे फ्यूल इंजेक्टर या तो चौक होते हैं या तो फेल होते हैं। अदरवाइज पेट्रोल गाड़ी का जो इंजेक्टर है वो जल्दी चौक होता नहीं है, ना ही जल्दी खराब होते हैं। ये हो सकता है कि आप अगर गाड़ी हमेशा से सीएनजी में चलाते हैं और ज्यादातर सीएनजी में ही गाड़ी चलती है, और जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो डायरेक्टली सीएनजी पे स्टार्ट करते हैं, पेट्रोल का यूज़ ही नहीं करते हैं, और कहीं मतलब 5 से 8 महीने से, साल भर से आप ऐसे ही कर रहे हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि पड़े-पड़े जो इंजेक्टर, फ्यूल इंजेक्टर है, वो चोक हो जाए, अंदर से जो मिट्टी जम जाती है उसके अंदर रस्ट पकड़ लेता है, जिसकी वजह से वो इंजेक्टर काम नहीं कर पाते हैं। इस कंडीशन में हो सकता है अगर आप फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर डालते हैं सिस्टम में और फिर यूज़ करते हैं, तो हो सकता है कि बाय चांस कभी-कभार कोई इंजेक्टर जो चोक था वो खुल जाए और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अदरवाइज़ ये भी बहुत रेयर केस है, ऐसा जल्दी होता नहीं है। बहुत कम चांसेस है ऐसा होने के, ठीक है? अदरवाइज़ ना ही फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर से मिसफायर सॉल्व हो सकती है, ना ही माइलेज बढ़ सकता है, ना ही पिकअप बढ़ सकता है। ठीक है? तो ये बात तो रही पेट्रोल गाड़ी की। अब बात करते हैं हम डीज़ल गाड़ी की। दोस्तों, बात करें तो डीज़ल गाड़ी में भी सेम चीज़ें अप्लाई होती हैं जो पेट्रोल गाड़ी में होता है। लेकिन ये इसमें थोड़ा अलग है डीज़ल पेट्रोल गाड़ी से, क्योंकि डीज़ल गाड़ी में ज़्यादातर ये प्रॉब्लम आती है कि इंजेक्टर जो है चोक हो जाते हैं या स्टक हो जाते हैं, या उनमें कुछ गड़बड़ी आ जाती है डीज़ल गाड़ी में, और डीज़ल गाड़ी का पूरा परफ़ॉर्मेंस या इंजन का पूरा परफ़ॉर्मेंस इंजेक्टर पे ही डिपेंड करता है। अगर इंजेक्टर सही है तो डीजल इंजन पूरा सही है। अगर इंजेक्टर थोड़ा भी उनमें गड़बड़ी आ गई, थोड़ा भी 19-20 हो गया, तो पूरा इंजन का जो परफॉर्मेंस है वो पूरा डाउन हो जाता है। जैसे कि ब्लैक स्मोक है, जैसे कि पिकअप है, और इसके अलावा माइलेज है, और इंजन का जो स्मूथनेस है या ट्यूनिंग है, या जिसे कहते हैं फाइन ट्यूनिंग है, ये सारी चीज़ें इंजेक्टर पे डिपेंड करती हैं। इंजेक्टर अगर अच्छे हैं तो इंजन पूरे अच्छा है। इंजेक्टर में अगर थोड़ी भी गड़बड़ी आ गई तो समझ लो पूरा इंजन खराब हो जाता है, फिर पूरा मतलब सिस्टम गड़बड़ आ जाता है। तो चाहे वो आपकी गाड़ी BS6 हो या BS4 हो, इसमें इंजेक्टर क्लीनर यूज़ करना बेनिफिशियल हो सकता है। बहुत कम चांस है, लेकिन इसका भी यूज़फुल होता है। जैसे अभी समझो 25% ये चांसेस है कि अगर इंजेक्टर में कोई प्रॉब्लम आती है या इंजेक्टर में कार्बन जम जाता है या चोक हो जाता है, तो अगर आप उसमें यूज़ करते हैं फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर, इससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। जैसे कि आपकी गाड़ी अगर ब्लैक स्मोक मार रही है या स्टेबल नहीं है, नॉइज़ कर रहा है इंजन, या फिर स्मोक ज़्यादा दे रही है, या पिकअप कम लग रहा है, या माइलेज कम लग रहा है, तो आपको, अगर ये आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं या अभी ये प्रॉब्लम आने के बाद में ये यूज़ कर रहे हैं, तो हो सकता है चांसेस है कि ये जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाए। 20-25% चांसेस है ये हो जाता है। लेकिन ज़्यादातर देखा गया है कि इंजेक्टर जो प्रॉब्लम डीज़ल गाड़ी में आता है वो बड़े रीज़न की वजह से आता है। ज़्यादातर ये होता है कि इंजेक्टर ही फेल हो जाते हैं, या इंजेक्टर में सर्विस की ज़रूरत पड़ती है, या इंजेक्टर किसी वजह से लॉक हो जाते हैं। ये रीज़न की वजह से इंजेक्टर में प्रॉब्लम आते हैं। अदरवाइज़ अगर छोटा-मोटा कुछ इश्यू आता है, कभी बाय चांस कोई कार्बन हल्का-सा कहीं जम जाता है, और उस कंडीशन में अगर आप फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर डालते हो, तो हो सकता है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए।
अदरवाइज ये जल्दी सॉल्व होता नहीं है। डीजल गाड़ी में भी अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो उतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है जितना कि लोग क्लेम करते हैं कि ये डालने से आपका इंजेक्टर का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, माइलेज बढ़ जाएगा, पिकअप बढ़ जाएगा। तो ऐसा कुछ होता नहीं है। ये हो सकता है क्योंकि डीजल इंजेक्टर क्लीनर में या पेट्रोल इंजेक्टर क्लीनर में लुब्रिकेंट और एंटीरस एलिमेंट होते हैं, जिसके डालने से हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए फ्यूल सिस्टम जो है अच्छी तरह से मेंटेन रह सकता है, लेकिन कोई बड़ा इसमें इंजन में कुछ इससे बदलाव नहीं होता है। ठीक है, तो ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है, लेकिन ये है कि आप यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, ना यूज़ करेंगे तो भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, चल जाता है, कोई इशू नहीं है। लेकिन ये समझना कि इसके डालने के बाद में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, इंजन फाइन ट्यून हो जाएगा, या इंजन का पिकअप बढ़ जाएगा, या इंजन का माइलेज बढ़ जाएगा, तो ऐसा कुछ होता नहीं है दोस्तों। अगर आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे इंजन मिसफायर है, या ब्लैक स्मोक है, या लो पिकअप है, या लो माइलेज, ये इस तरह के कोई प्रॉब्लम आ रहे हैं, तो सबसे पहले आपको गाड़ी में जो प्रॉब्लम है उसका रूट कॉज पता करना पड़ेगा कि गाड़ी में प्रॉब्लम एक्चुअली में है क्या। ठीक है, और उसके लिए आपको एक अच्छे मैकेनिक या अच्छे सर्विस सेंटर में जाना पड़ेगा और उसमें पता करना पड़ेगा कि भाई इसमें प्रॉब्लम क्या है। वो उससे पूछिए कि गाड़ी में कितना खर्चा आ सकता है, फ्यूल इंजेक्टर का या हाई प्रेशर पंप का या फ्यूल सिस्टम में जो भी गड़बड़ी है उसका। अगर वो बताता है कि इंजेक्टर नया डालना पड़ रहा है या इंजेक्टर सर्विस करना पड़ता है, जिसका खर्चा कम से कम, इंजेक्टर अगर आप एक इंजेक्टर लेंगे तो 10-12 हज़ार का एक इंजेक्टर आता है। आप चाहे वो ह्युंडई की गाड़ी हो या होंडा की गाड़ी हो या मारुति की गाड़ी हो या कोई और ब्रांड की हो, 10-12 हज़ार का एक डीजल का इंजेक्टर आता है एक। और अगर उनको चारों को सर्विस करते हैं तो 8-9 हज़ार का आसपास में उसमें इंजेक्टर सर्विस का खर्चा आता है। तो आपको पता करना पड़ेगा कि ये इसमें प्रॉब्लम एक्चुअली में है क्या। अगर वो बोलते हैं कि इसको सर्विस करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा या इंजेक्टर नया डालना पड़ेगा, तो उस केस में आप 1000-1500 का फ्यूल इंजेक्टर लेके डाल के यूज़ करके देख सकते हैं, ताकि वो जो आपके जो 20-25 हज़ार का जो खर्चा हो रहा था या 10 हज़ार जो खर्चा हो रहा था वो बच सके। अगर उससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो फिर आपको फाइनली इंजेक्टर सर्विस या इंजेक्टर रिप्लेस पे जा सकते हो। अदरवाइज इससे फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर से ये आप ज़्यादा उम्मीद नहीं रख सकते कि आप ये डालने से गाड़ी का बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। मार्केट में बहुत सारे फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर या एडिटिव्स हैं जो बड़े बड़े दावे करते हैं, जैसे कि फ्यूल सिस्टम क्लीन हो जाता है, माइलेज बढ़ जाता है या पिकअप बढ़ जाता है। ऐसा कुछ ज़्यादा होता नहीं है, बहुत थोड़ा हल्का फ़र्क पड़ता है इंजन में, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो अगर आप रेगुलर बेसिस पे अपनी डीजल गाड़ी में ये एडिटिव या फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर डालते हैं तो इससे लॉन्ग टर्म पे आपको फ़ायदा हो सकता है, लेकिन इमीडिएट कोई फ़ायदा नहीं होता है। ठीक है, तो अगर आपकी गाड़ी में ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो पहले गाड़ी को चेक कराओ प्रॉब्लम क्या है, फिर उसके बाद चाहे तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। दोस्तों आप बात करते हैं, अगर आपको इंजेक्टर क्लीनर लेना है तो कौन सा लेना चाहिए। मार्केट में बहुत सारे इंजेक्टर क्लीनर हैं, उनमें से कुछ ही हैं जो अच्छे हैं, नामचीन हैं, जैसे कि बॉश का भी आता है, हुर्त का भी आता है, लिक्विड वाली का भी आता है। ये तीनों ही अच्छे ब्रांड हैं, आप इनमें किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि उसमें उन फ्यूल इंजेक्टर में लुब्रिकेंट्स और एंटीरस एलिमेंट भी होना चाहिए। ये होते हैं तो ज़्यादातर बेनिफिट होता है फ्यूल इंजेक्टर के लिए। अदरवाइज़ नॉर्मल जो फ्यूल इंजेक्टर क्लीनर रहते हैं उससे ज़्यादा बेनिफिट होता नहीं है। ठीक है, इन तीनों में से आप कोई भी ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हैं। आप डीजल के साथ में या फ्यूल के साथ में आप इसको यूज़ करिए, ये लॉन्ग टर्म पे आपको बेनिफिट दे सकता है। ठीक है, बस यही था दोस्तों फ्यूल इंजेक्टर को लेके जो भी जानकारी आपको चाहिए थी। उम्मीद करता हूँ जो वीडियो की जानकारी है पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। Yeah, you know his name, he's the automotive king. Malik Sheikh, master of the engineering scene. With the skills and knowledge, he's the real deal. Malik Sheikh, the master of the automotive world. Teaching engine lines with every ride. Automotive genius, reaching new heights.